हेलो गाइस, ये कैट बूट का कोड रहने वाला है जी। आज 21 और 22 दिसंबर तक ये कोड रहने वाला है। पहले तो आपने वीडियो को लाइक करना है और शेयर लाजमी करना है और कमेंट को अच्छा सा कर देना है। आपने लिखना है BIST। वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना है। उसके बाद लिखना है जी REAM। ये रहा जी इसका जी कोड। आपने ये लिखना है बेस्ट रैम। इसको करते हैं जी ओके।